वो रोज शाम के वक्त यहीं आती थी, सिर्फ सनसेट को स्केच करने। ये सीट खाली है? हमेशा। वो ज्यादा बात नहीं करते थे, पर कहीं ना कहीं उनकी खामोशी ही उनका सुकून बन गई। वे कदमों से मेरी कहानी पूरी हो गई। बस एक लाइन और सब बदल गया, और मुझे मेरी कहानी मिल गई। कभी कभी कहानी हमेशा एक छोटी सी बेंच से शुरू होती है,